हेलो दोस्तों, मेरे पास एक मिक्सर ग्राइंडर है। ये मिक्सर ग्राइंडर दोस्तों बहुत आवाज़ करता है। मैं आपको इस मिक्सर ग्राइंडर को चला के दिखाता हूँ। देखो, इस मिक्सर ग्राइंडर के अंदर दोस्तों इस तरह की साउंड आती है। अब हम इस मिक्सर ग्राइंडर को खोल के देखते हैं कि ये साउंड इसमें किस वजह से आती है। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले हम इसकी इस फिरकी को खोलते हैं। इस फिरकी को खोलने के लिए दोस्तों हम एक पेचकस लेते हैं और एक हथौड़ी लेते हैं और इस पर पेचकस को इस तरह से थोड़ा टेढ़ा करके रख के हम इस फिरकी पर ऐसे चोट मारते हैं। ऐसे चोट मारने से दोस्तों हमारी ये फिरकी लूज हो जाएगी और हम इसको आराम से इसको बाहर निकाल लेंगे। इसके बाद दोस्तों हमें ये जो चार नट दिखाई दे रहे हैं, ये नट ओपन करने हैं। लेकिन इससे पहले हम दोस्तों इसके नीचे का ये कवर खोल लेते हैं दोस्तों। ये लो दोस्तों, नीचे का कवर ये खुल गया है। अब हम इसके ऊपर के नटों को भी खोल लेते हैं। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले हम इसके नटों को थोड़ा सा साफ करते हैं ताकि ये आसानी से खुल जाए। देखो दोस्तों, मैंने पेचकस की मदद से इसकी अच्छी से सफाई कर दी है। अब ये नट थोड़े साफ दिखाई देने लगे हैं और हमने इन नटों की जो ये जहाँ पे हम पेचकस लगा के इन नटों को खोलेंगे इनको भी थोड़ा साफ़ किया। देखो दोस्तों, पहले बहुत कचरा था। अब दोस्तों हम इनको खोलते हैं। पहले पेचकस की मदद से इनको खोलने की कोशिश करते हैं। पेचकस की मदद से इनको खोलने की कोशिश करते हैं। अगर दोस्तों ये नट नहीं खुले आपसे तो मैं बताता हूँ कि हम इसको कैसे खोलेंगे। हम इन पे थोड़ी सी चोट मारते हैं दोस्तों। इसके लिए एक पेचकस लेते हैं और इस पर देखो चोट, जैसे ये नट खोलना है दोस्तों, मैं बताता हूँ। जैसे ये नट खोलना है, हम इसके इस साइड में पूरे नट को छोड़िए आधे नट पे हम पेचकस को लगाते हैं और इस पर थोड़ी ही चोट मारते हैं दोस्तों। ये देखो दोस्तों, मैंने इस नट पे थोड़ी सी चोट मारी है। अब इसको पेचकस की मदद से खोलने की कोशिश करता हूँ। ये देखो दोस्तों, ये नट हमारा ओपन हो गया है। मैं आपको दिखाता हूँ। ज़्यादा दिन यूज़ करते करते दोस्तों ये नट जाम हो जाते हैं। ये देखो दोस्तों, थोड़ी सी पेचकस की मदद से मैंने इसके, जैसे ये पूरा नट दिखाई दे रहा है दोस्तों, इस नट के इस साइड में आधा पेचकस रख के मैंने इसको और पेचकस को ऐसे तिरछा करके ऐसे चोट मारी दोस्तों, जिससे ये नट इस तरह से थोड़ा थोड़ा घूम गया और थोड़ा सा घूमने के बाद मैंने इसे पेचकस की मदद से खोल लिया। इस तरह से दोस्तों मैं इसके चारों नट खोल लेता हूँ। चलो दोस्तों, मैंने इसके चारों नट को ओपन कर लिया। जैसे मैंने आपको बताया था, ये नट बहुत जाम थे। थोड़ा सा पेचकस के और हथौड़ी से चोट मार के मैंने इन नटों को ओपन करके और मैंने ये
मशीन बाहर निकाल ली दोस्तों। देखो दोस्तों यहाँ पे कितना कचरा है, हम इसको भी थोड़ा साफ़ करते हैं। इसको घुमा के देखते हैं दोस्तों। ये देखो दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ, ध्यान से देखो। ये इस मिक्सर का ये बुश है दोस्तों। ये बुश, ये जो हमारा आर्मेचर है दोस्तों, इस बुश के अंदर घूमना चाहिए, लेकिन ये आर्मेचर और बुश आपस में जाम हो गए हैं, और जिसकी वजह से ये बुश पूरा घूम रहा है दोस्तों। मैं आपको दिखाता हूँ, देखो ये देखो दोस्तों, अंदर ध्यान से देखो, हमारा जो बुश है वो आर्मेचर के साथ साथ घूमने लग रहा है। तो दोस्तों हमें क्या करना है, इस बुश को निकाल के इसको दोबारा सेट करना है, जिससे इसकी आवाज़ है वो जो साउंड आ रही है वो ठीक हो जाएगी दोस्तों। इसके लिए हम दोस्तों इन दोनों नटों को खोलते हैं, एक ये नट और एक इधर नट दोस्तों, इन दोनों को खोल लेते हैं। इन दोनों को हम 8-9 नंबर की चाबी, 8 नंबर चाबी लगती है दोस्तों, इससे खोल लेंगे। दोस्तों मैंने ये दोनों नट खोल लिए। दोनों नट खोलने के बाद दोस्तों हम इसको इस तरह से बाहर निकाल लेते हैं। तो बाहर निकाल लिए दोस्तों। अब दोस्तों हमें इस बुश को बाहर निकालना है दोस्तों। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस बुश को कैसे निकालेंगे। मैंने YouTube पे बहुत सारी वीडियो देखी है दोस्तों, किसी में भी इस बुश को निकालने का तरीका नहीं बताया, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि हम इस बुश को आसानी से कैसे निकाल पाएंगे। हम इस तरह से जोर लगा के निकालेंगे तो हमारी ये बाडी टूट सकती है दोस्तों, नहीं हम इस पर चोट मारेंगे तो हमारी इसकी ये जो चूड़ियाँ हैं वो ख़राब हो जाती है दोस्तों। इसलिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले दोस्तों एक पतला सा पेचकस लेते हैं, इस टाइप का पेचकस लेते हैं दोस्तों, और इस पेचकस की मदद से दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ। ये अंदर ये पत्ती है दोस्तों, ये पत्तियाँ हैं, ये मुड़ी हुई पत्तियाँ हैं दोस्तों अंदर। इनके सहारे ये बुश अटका हुआ, हम इनको थोड़ा सा इस पेचकस की मदद से थोड़ा सा लूज कर लेंगे दोस्तों। मैं इसको लूज करने का थोड़ा तरीका बताता हूँ आपको। हम इसको दोस्तों ऐसे नट के ऊपर रखते हैं जिसमें छेद होता है, ताकि इसके जो ये आर्मेचर की ये रोड है इस पर कोई फ़र्क ना पड़े। हम इसको ऐसे रखते हैं दोस्तों, और आर्मेचर को थोड़ा सा टेढ़ा उस साइड कर लेते हैं, टेढ़ा। और ये जो छेद दिखाई दे रहे हैं दोस्तों, देखो ये प्लास्टिक के जो छेद है इसमें को दे के हम पत्ती, जो अंदर पत्ती दिखाई देती है, उनको थोड़ा सा लूज कर लेते हैं दोस्तों। हाँ दोस्तों, ना तो हमारी ये प्लास्टिक की जो पंखड़ी है ये भी टूटनी नहीं चाहिए, ताकि इसलिए तो मैं आपको दिखा रहा हूँ कि किस तरह से सेफ्टी से इस छेद के अंदर से हम उसकी पत्तियों को हल्का हल्का अंदर से फैला देंगे, ताकि जो इसकी बुश की जो पकड़ है वो हल्की सी कम हो जाएगी और हम बुश को आसानी से बाहर निकाल लेंगे। इस साइड से दोस्तों मैंने लूज कर लिया। अब उसको दूसरी साइड से भी हम लूज करते हैं।
पत्तियाँ थोड़ी लूज कर ली दोस्तों। अब हम इसको निकालेंगे तो दोस्तों ये बिल्कुल आसानी से देखो बाहर निकल आया। मैं आपको पत्तियाँ दिखा रहा था दोस्तों, ये अंदर की पत्तियाँ हैं जो इसको बुश को पकड़ के रखती है। ये पत्तियाँ इस साइड थी दोस्तों, मैंने पेचकस की मदद से इनको थोड़ा फैला दिया ताकि ये बुश आसानी से बाहर निकल आए। अब दोस्तों हम देखते हैं कि ये जो बुश है ये आर्मेचर पर बिल्कुल टाइट है। हम एक प्लास लेते हैं और प्लास की मदद से इस बुश को हल्का सा हिलाते हैं दोस्तों। हम एक प्लास लेते हैं दोस्तों और प्लास की मदद से जो ये बुश है इस आर्मेचर पर जो टाइट है हम उसको हिलाते हैं थोड़ी देर। लेकिन दोस्तों ये बिल्कुल टाइट है, हम थोड़ा सा इस पर चोट मारते हैं। चोट मारने थोड़ी सी हल्की हल्की हम इस पर चोट मारते हैं। चोट दोस्तों इस प्रकार से मारनी है ताकि हमारा जो ये बुश है वो ख़राब ना हो। फिर हम इसको खोलने की कोशिश करते हैं दोस्तों। ये तो दोस्तों बहुत जाम है दोस्तों, हम इस पर थोड़ी सी और तेज़ चोट मारते हैं ताकि ये लूज़ हो जाए दोस्तों। अब इसको खोलने की कोशिश करते हैं दोस्तों। ये देखो दोस्तों ये लूज़ हो गया दोस्तों। अब हम इसको बाहर निकाल लेते हैं दोस्तों। ये है इसका बुश, ये बिल्कुल जाम हो गया था दोस्तों। अब हम इसकी थोड़ी सी सफाई करते हैं। इसके लिए एक रेग मार्क लेते हैं और थोड़ा सा कपड़े से हम इसकी सफाई करते हैं दोस्तों। रेग मार्क तो मेरे पास है नहीं दोस्तों, मैं इस रेती की मदद से इसको साफ़ कर रहा हूँ दोस्तों। दोस्तों ये बुश भी मैंने साफ़ कर लिया है। अब थोड़ा सा इस पर दोस्तों तेल लगाते हैं और उसके बाद ये देखो दोस्तों ये बुश बिल्कुल लूज़ हो गया है। ये बुश दोस्तों कुछ ज़्यादा ही लूज़ हो गया है, इसलिए हम दोस्तों क्योंकि इस पर ज़्यादा चोट मारी थी इसकी सेटिंग बिगड़ गई है, तो हम इसकी जगह पे दूसरा बुश लगाते हैं दोस्तों। ये दोस्तों मेरे पास दूसरा बुश पड़ा हुआ है, मैं इसको इसकी जगह पे चेंज कर देता हूँ। इसकी फिटिंग बिल्कुल ओके है दोस्तों, क्योंकि यदि हम इस लूज़ बुश को ही लगाते तो ये मिक्सर फिर भी आवाज़ करता है, इसलिए इसकी जगह पे मैं ये दूसरा बुश लगा रहा हूँ दोस्तों। इस बुश को दोस्तों हम इसके अंदर फिट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले ये हमने पत्तियाँ इसकी ज़्यादा खुली करी थी, तो इसलिए हम दोस्तों इसमें थोड़ा सा गत्ता लगा लेते हैं दोस्तों। ताकि हमारा ये बुश सही तरह से फिट हो जाएगा। ये दोस्तों हमारा बुश ये बिल्कुल टाइट हो गया है, पूरा फिट हो गया है।
हमने जो ये वेस्ट गत्ता है हम इसको निकाल देते हैं। ये बुश हमारा फिट हो गया दोस्तों। और जिस तरह से दोस्तों हमने इस मिक्सर को खोला था हम उसी तरह से इसको फिट कर देते हैं। और फिट करके दोस्तों मैं आपको इसको चला के दिखाता हूँ कि हमारा जो इस मिक्सर में आवाज़ थी वो ठीक हो गई है या अभी भी है। दोस्तों जिस तरह से मैंने इस मिक्सी को ओपन किया था उसी तरह से मैंने इसको बंद कर दिया है। अब इस मिक्सी को चला के देखते हैं दोस्तों, जो इस मिक्सी के अंदर जब स्टार्टिंग में हमने चलाई थी कितनी साउंड थी। अब इसको चला के देखते हैं इसके अंदर साउंड है या नहीं। ये देखो दोस्तों इस मिक्सी के अंदर अब किसी तरह की कोई आवाज़ नहीं है, क्योंकि इसके मिक्सी के अंदर जो बुश थे वो बिल्कुल जाम हो गए थे। और जब हमने उस बुश को ओपन किया तो वो बुश ख़राब हो गया था, इसलिए हमने नया बुश चेंज कर दिया है और अब ये मिक्सी बिल्कुल ओके हो गई है। यदि दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरी इस वीडियो को लाइक करना, मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और मेरे YouTube चैनल सिंपल रिपेयर स्टेप को सब्सक्राइब करना।